तो ये देखें सामने ये रखे, इस टीके का नाम है 40 लाख। ये देखें ज़रा, ये एक वैक्सीन होती है एक किस्म की पेट्स की। तो जल्दी से इसको पहले हम बनाते हैं। ये वाटर है जो इसके अंदर मिक्स होगा और इसके बाद इंजेक्शन बनेगा और इससे हम इसको बनाएंगे, इसके अंदर डाल के इसको हिलाएंगे और ये मुकम्मल बन जाएगा। तो शुरू करते हैं कि मेरे पास कैमरामैन नहीं है, तो मैं खुद ही मुझे बनाना होगा। तो जल्दी से मैं इसको बनाता हूँ, फिर इंशाल्लाह आप लोगों को दिखाता हूँ। तो वैसे इंजेक्शन हो चुका है तैयार। ये देखें, इसके पहले ये पाउडर था तो इसके अंदर मैं पानी डाला, तो अब ये लिक्विड हो गया है। तो जल्दी से इनको हम फेंकते हैं बाहर और इसको डालते हैं हम पानी के अंदर और अपने पेट्स को देते हैं। तो वैसे सबसे पहले हमारा मुर्गा जो है वो बीमार है, तो जल्दी से हम इसके अंदर डालते हैं ये इंजेक्शन जो है भर के, और इसके अंदर मिक्स करते हैं। और हमारी जो सारी मुर्गियाँ उनकी सबकी वैक्सीन हो जाएगी इसी तरह। और हमारा जो मुर्गा बीमार है उसको भी मिला के छोड़ेंगे यहाँ पे, ताकि वो भी आके हमें पानी पिए और कुछ दवाई का असर होगा तो इंशाल्लाह वो बहुत जल्द बेहतर हो जाएगा। तो ये हमने भर लिया, अभी इसके अंदर हम डालते हैं ये, ताकि मिक्स हो जाए और हमारी सारी मुर्गियाँ यहाँ पे पानी पिएंगी तो ये मिक्स हो जाएगा। तो इनकी सबकी जो है वो वैक्सीन भी हो जाएगी इसी तरह से। एक और भर के डाल देते हैं ताकि ये, क्योंकि पानी ज़्यादा है तो इस वजह से 2 डाल देते हैं, ताकि सारे के सारे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और सारे के सारे यहाँ पे पानी पिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? आई होप आप सब होंगे खैरियत के साथ। तो गाइस, जिस जो टीका हमने अपने पेट्स को देना था और परिंदों की वैक्सीन होती है जो, उसको 40 लाख टीका बोलते हैं मेरे ख्याल से। तो हम लेके आ गए हैं वो, और अपने पेट्स को जल्दी से मिक्स करके उनके पानी में डालते हैं ताकि उनकी जल्दी से वैक्सीन हो जाए, और अगर वो थोड़े बहुत बीमार हैं तो वो ठीक हो जाएँ। हमारे जो कॉकटेल हैं वो मुझे थोड़ा सा वीक लग रहे हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है। तो जल्दी से चलते हैं, उसको पहले बनाते हैं और उसके बाद पानी में डालते हैं, और अपने जो हमारा जो मुर्गा बीमार है उसको भी देते हैं। तो जल्दी से चलते हैं, अपने व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो जब ऐसा करते हैं कि हमने टीका तो मिक्स कर दिया पानी के अंदर, हमारा जो मुर्गा बीमार है वो यहाँ पे बैठा हुआ है, तो इसको जल्दी से हम भगाते हैं उस तरफ जहाँ पे हम वो पानी के अंदर दवाई डाल के आए, ताकि ये पानी पिए और फिट हो जाए। तो यहाँ पे लगे हमने छोड़ दिया इसको, और देखें ये जो हमने पानी जिसके अंदर टीका मिक्स किया है वही पानी ये पी रहा है। एक सिप इसने पी है और अभी मज़ीद पी रहा है। तो ये अच्छा होगा, ये पानी जितना ज़्यादा पिएगा। अगर यहाँ पे हम होंगे तो ये ज़्यादा पानी नहीं पिएगा, तो हम यहाँ से जल्दी से बैक हो जाते हैं ताकि ये ज़्यादा पानी पिए। जो हमने पानी रखा है वो हमारी सारी मुर्गियाँ पिएंगी, और इनके अंदर थोड़े बहुत जरासीम होंगे तो वो ख़त्म हो जाएंगे। ये हमारा रोस्टर है, फ्यूचर रोस्टर, जो बड़ा रोस्टर है उसको हम बेच देंगे या फिर उसको साइड लाइन पे ही कर देंगे, तो ये रोस्टर होगा उसकी जगह पे। और हमारी जो डेंजर्स की बेटी है जो भी हम बाहर छोड़ के आए हैं, उसने कल अंडा नहीं दिया था, लेकिन आज उसने जल्दी अंडा दे दिया सुबह सुबह, और यहाँ पे हो चुके हैं 2 अंडे। तो अभी यहाँ से हम दूर हो जाते हैं, क्योंकि बच्चों ने अगर देख लिया तो इनको बच्चे तोड़ देंगे। तो जल्दी से हम बैक होते हैं। और हमारी गंजी इस तरह बैठी है, दूर से ही गुस्से का इज़हार कर रही है। और हमारी जो डेंजर्स है वो यहाँ पे बैठी है, देखें ये बैठी। ये आज गुस्सा नहीं कर रही, लेकिन बोल रही भाई मैं गुस्सा कर रही हूँ, तो इसको ज़्यादा हम डिस्टर्ब नहीं करते। तो यहाँ पे देखिए हमारी क्यूटी बैठी हुई है, और बच्चों के साथ आउटिंग के बाद माशाल्लाह बिल्कुल एक्टिव है इसके बच्चे। और ये मुझे लगता है काफ़ी बड़े करके इन बच्चों के अंदर से हाथ निकालेगी, जब तक ये बच्चे माशाल्लाह खुद ब खुद मतलब खुद खाना स्टार्ट हो जाएंगे और अपने आप को खुद संभालने जैसे हो जाएंगे। और जो हमारी जो गंजा की छोटी बेटी है वो देखिए हमारे रोस्टर के साथ यहाँ पे खड़ी हुई है, और गंजी की एक फैमिली मेम्बर वो खड़ी हुई। भाई 2 पता नहीं क्या है, हैंड टैंड जिसका हमने नाम दिया भाई जिनको। यहाँ पे पानी पी रहा है, लेकिन इसको हम भगाते हैं उस तरफ जहाँ पे हमने इंजेक्शन वाला पानी रखा हुआ है। ये वहाँ पे जाकर पानी पिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसका कलर चेक करें, ये बिल्कुल सेहतमंद है। तो इसका जो चेहरा है बिल्कुल सुर्ख है, और जो बीमार है उसका जो चेहरा है वो देखें सफ़ेद है बिल्कुल। ये बीमारी की वजह है सारी। तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा, उम्मीद करते हैं जल्दी है। तो इंजेक्शन जो है मैंने इनके पानी में मिला दिया है, और इनके पानी को जो है एक्सचेंज कर दिया है मैंने, बिल्कुल साफ़ करके उसके अंदर पानी डाला है दूसरा, और उसके अंदर जो है मैंने इंजेक्शन डाल दिया है जो इनकी वैक्सीन होती है। और इसने भी पिया है, और वो जो दूसरा हमारा बैठा है उसने भी पिया है। तो इंशाल्लाह ये बेहतर हो जाएंगे। और हमारे जो है पार्टेज वो भी पी रहे हैं, और हमारी चिड़िया ने भी पिया है। और हमारी जो ब्लैकी है इसका आज हमने पोर्शन चेंज कर दिया, इसको हमने छोड़ दिया है इन वाइट इनके साथ, यानी जो हमारी ये पार्टेज बैठे हुए हैं इनके साथ हमने छोड़ दिया है इसको। और देखें डर के कोने के अंदर बेचारी गुस्से बैठी हुई है इनसे डरने की वजह से। लेकिन एक हो जाएगी इंशाल्लाह शाम तक या सुबह, इंशाल्लाह इनकी आदि हो जाएगी, फिर इनसे कोई मसला नहीं होगा इसको। और इनको भी मैंने डाला, ये काफ़ी ज़्यादा शोर कर रहे हैं सिर्फ इस वजह से कि मैंने इनके केसेस को निकाला था तो उसमें शोर किया था काफ़ी ज़्यादा, तो इस वजह से ये अभी तक जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा शोर कर रहे हैं कि इसको क्यों निकाला हमारे केज के अंदर से, शायद कोई मुसीबत थी इस वजह से निकाली है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हमने इनको सेपरेट करना चाहा है, तो इस वजह से हमने जो ब्लैक ही है हमारी इसको निकाल लिया बाहर, इसको छोड़ दिया हमने वाइट जो हमारे पार्टेज इनके साथ। ये बेचारी अकेली डर रही है, और जो फीमेल है हमारी वाइट पार्टेज में वो काफ़ी ज़्यादा इसको मार रही थी, तो इसका भी मैंने बंदोबस्त कर दिया।
इसको जो मैंने इंजेक्शन मारा उससे इसको पानी मारा है, मारा इस तरफ है लेकिन इसने आँख जो इस तरफ वाली बंद कर ली है, लेकिन खैर कोई मसला नहीं है। और हमारा कॉकटेल देखें माशाल्लाह काफ़ी खुश नज़र आ रहा है। ये मेल कॉकटेल है हमारा, माशाल्लाह बड़ा प्यारा है। देखें कितना खूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह, बैठा हुआ लकड़ी के ऊपर बैठा हुआ है। वो अभी तो थोड़ी नर्वस है फीमेल जो है, तो इंशाल्लाह वो भी उसने पानी वगैरह पिया वैक्सीन का तो वो भी ठीक हो जाएगी। और हमने डब को भी डाला है पानी, तो इनके पास जैसे क्या हम दलिया तो काफ़ी ज़्यादा पड़ा हुआ है, लेकिन पानी हमने रखा था इनको वैक्सीन वाला, तो वो भी इन्होंने पिया है तकरीबन। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द ये बेहतर हो जाएंगे। हमारी मुर्गियाँ जो है वो भी वैक्सीन वाला पानी जो है पी रही हैं। यहाँ पे देखें हमारे नाकर अपने बच्चों के साथ यहाँ पे खड़ी हुई है और एक बच्चा ये खड़ा हुआ है इसका। तो इंशाल्लाह इनकी सबकी हम तकरीबन वैक्सीन कर दी है, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द ये बेहतर हो जाएंगे और इनके अंदर कोई वायरस इन पर असर नहीं करेगा। तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि ये बिल्कुल खैर आफियत के साथ होंगे। तो इनके प्रोटेक्ट के लिए हमने यही किया है कि ये तीतर के साथ छोड़ दिया, तो इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर ये आदी हो जाएंगे और फिर कोई मसला नहीं होगा इनके साथ। तो इसी साथ करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो आई होप मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई और आपने एंजॉय भी किया होगा। तो आप दोस्तों से चाहता हूँ मैं ज़्यादा, तो मिलता हूँ किसी अच्छे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।